हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल। आज का वीडियो में किचन में इस्तेमाल होने वाला यूज़फुल प्रोडक्ट का बारे में रिव्यू करने वाली हूँ। सो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिए। प्रोडक्ट का नेम है जिपलॉक बैग फॉर स्टोरेज फ्रीज रीयूजेबल जिपर बैग्स। प्राइस है 165 रुपीज़ ओनली। मैं ये प्रोडक्ट को मीशो से परचेज़ किया है। आज आप भी परचेज़ करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा डिटेल्स दिया हुआ है, प्लीज़ चेक डिस्क्रिप्शन बॉक्स।